هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. محترم ناظرین، سلسلہ دروس رمضان کا آج ہمارا 21واں درس ہے. اس درس میں ہم اعتکاف کے احکام و مسائل جانیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے یہ جان لیں کہ اعتکاف کسے کہتے ہیں. اعتکاف اللہ کی اطاعت اور عبادت کے لیے مسجد کو لازم پکڑنے کو کہتے ہیں. یعنی ایک بندہ مومن علائق دنیا سے کنارہ کش ہو کر کے کٹ کر کے اللہ کی عبادت و اطاعت کے لیے مسجد کو لازم پکڑ لے، یہ ہے اعتکاف. شرعی معنی اعتکاف کا قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد، یعنی اپنی بیویوں سے مباشرت نہ کرو اس حال میں کہ تم مسجدوں میں معتکف ہو. جب تم مسجد میں معتکف ہو تو مباشرت نہ کرو. یہ آیت کریمہ ہمیں بتلاتی ہے کہ اعتکاف مسجد ہی میں ہونا چاہیے، خواہ مرد ہو یا خاتون. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت صحیح بخاری کی، وہ فرماتی ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یعتکف العشر الاواخر من رمضان حتی توفاہ اللہ عز وجل ثم اعتکف ازواجہ من بعده. نبی اکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات تک رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کرتے رہے، پھر آپ کے بعد آپ کی ازواج مطہرات رضی اللہ عنہن اعتکاف میں بیٹھا کرتی تھیں. سب سے افضل اعتکاف رمضان کے آخری عشرے کا اعتکاف ہے. اگر رمضان کے آخری عشرے میں کوئی اعتکاف نہ کر سکے اور اس کی نیت ہو اعتکاف کرنے کی تو وہ شوال میں کر سکتا ہے. جیسے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کا ارادہ کیا اور معتکف کی طرف بڑھے تو دیکھا کئی خیمے لگے ہوئے ہیں. اما عائشہ کا خیمہ ہے، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیمہ ہے، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیمہ ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہو گئے اور اس رمضان میں آپ نے اعتکاف نہیں کیا، پھر شوال میں اعتکاف کیا. تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ اگر رمضان میں اعتکاف کرنے کا ارادہ ہے اور کسی مجبوری کے تحت چھوٹ جائے تو شوال میں آدمی کر سکتا ہے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اگر ہم اپنائیں تو آج یہ جو لاک ڈاؤن میں ہم لوگ ہیں اللہ جلد از جلد اس سے نجات بخشے. ظاہر ہے مسجد میں اعتکاف ہونا ہے اور اعتکاف سنت ہے، اعتکاف کا جو حکم ہے وہ سنت ہے، نہ یہ فرض ہے نہ فرض کفایہ ہے، یہ سنت ہے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال اعتکاف میں بیٹھتے تھے، اعتکاف آپ فرماتے تھے، لیکن یہ فرض نہیں ہے اور نہ ہی فرض کفایہ ہے. تو اب ایک سوال ہوتا ہے اور بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ آج کیا کیا جائے، ہم کیا گھر میں اعتکاف کر سکتے ہیں؟ نہیں، چونکہ اعتکاف کی جگہ مسجد ہے. وانتم عاکفون فی المساجد اللہ نے فرمایا، تم مسجد ہی میں اعتکاف ہوگا. خواتین بھی گھر میں اعتکاف نہیں کر سکتی ہیں، اعتکاف میں نہیں بیٹھ سکتی ہیں. اگر پردے کا انتظام ہو، مسجدیں کھلی ہوئی ہو
और उनके पर्दे का इंतजाम हो तो वो भी मस्जिद में एहतिकाफ करेंगे। अब आज के माहौल में, लॉकडाउन के माहौल में, मसाजिद में सिर्फ 5 आदमियों को इजाजत दी गई है। अब इन 5 में से अगर कोई शख्स चाहे कि वो मस्जिद में एहतिकाफ कर ले तो बेशक वो आखिरी अशरे में कर सकता है, इसलिए कि इजाजत है और कोई फितने का अंदेशा भी इंशाल्लाह नहीं होगा जब इजाजत है तो। और अगर ये मयस्सर नहीं है तो फिर घर में एतकाफ नहीं हो सकता है। तो हमें क्या मालूम हुआ कि एतकाफ मस्जिद में, एतकाफ सुन्नत है, एतकाफ मस्जिद में होगा तो मर्द भी मस्जिद में करेंगे और औरतें भी मस्जिद ही में बैठेंगी अगर मयस्सर है उनके लिए तो। और क्या कि घर में एतकाफ नहीं है। एतकाफ पे जब आदमी बैठता है तो अलायके दुनिया से कट जाता है, वो कुरान मजीद की तिलावत है, क़ियामुल लैल है, जिक्र अस्कार है, तौबा इस्तिग़फ़ार, इसमें मुनहमिक होता है। और आदमी को यही चाहिए भी कि जब मुतकफ में वो बैठ जाए और जब एतकाफ की नीयत कर ले तो फिर उसे बहुत ज्यादा लोगों से गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए, और बगैर शदीद जरूरत के, जैसे कदाए हाजत है, अगर कोई खाना नहीं पहुंचाने वाला है तो घर जाके खाना खा आए, बस ये शदीद जरूरत के वक्त वो मस्जिद से निकल सकता है, मुहतकब से निकल सकता है। और वो कहीं शादी ब्याह में शिरकत नहीं कर सकता, जनाजे में किसी की शिरकत नहीं कर सकता, किसी की आदत के लिए नहीं जा सकता, मुहतकब में है वो। इसी तरह से एक मसला है कि क्या एतकाफ के लिए रोजा शर्त है? तो नहीं, एतकाफ के लिए रोजा शर्त नहीं है। और इसकी दलील हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अनहु का वो वाकया है, उन्होंने अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मरतबा अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, मैंने दौरे जाहिलियत में एतकाफ की नज़्र मानी थी एक रात की मस्जिद हराम में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हुक्म दिया और फरमाया कि अपनी नज़्र पूरी करो, रात के एतकाफ की नज़्र थी और उन्होंने वो नज़्र पूरी की। सही बुखारी की हदीस है। जाहिर सी बात है कि जब नजर मानी थी तो सिर्फ एतकाफ की और रोजा नहीं थे वो, जब नियत की और जब नजर पूरी की तो रात की नजर थी तो रात में एतकाफ किया, इसीलिए एतकाफ के लिए कोई वक्त इस तरह से मुहद्दद नहीं है कि 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, 40 दिन, 2 दिन, 4 दिन, जितना भी मयस्सर हो, जितना भी आसान हो, आदमी उतनी मुद्दत एतकाफ कर सकता है, चाहे वो 1 दिन हो, 2 दिन हो, छोटी मुद्दत हो, लंबी मुद्दत हो, इसमें कोई कैद नहीं है, कोई हद मुतय्यन नहीं है। इसी तरह से हम जब एतकाफ में बैठ गए तो एतकाफ में बीवी से मुबाशरत नहीं कर सकते, जिमा नहीं कर सकते, कोई शहवत का ख्याल नहीं ला सकते, और यह अलबत्ता है कि घर वाले जियारत के लिए आ सकते हैं। जैसे हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एतकाफ में होते थे तो हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत के लिए जाती थी। जियारत के लिए घर वाले जा सकते हैं, लेकिन आदमी जिमा नहीं कर सकता, हम बिस्तरी नहीं कर सकता, मुबाशरत नहीं कर सकता जब तक वो एतकाफ की हालत में है। अहले खाना उससे मुलाकात करने के लिए आ सकते हैं। इस बात का ध्यान रखना एक मोतकिफ के लिए बहुत जरूरी है। आज होता यह है कि बहुत से लोग एतकाफ में बैठे रहते हैं लेकिन ज्यादातर वक्त मोतकब से बाहर गुजारते हैं, लोगों से बातचीत करने में मसरूफ रहते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। आपने जब अपने आप को पाबंद कर लिया है तो अब आप ऐसा नहीं कि हराम है बात करना, बात कर सकते हैं नमाजियों से, लेकिन वो दौरानिया बहुत ज्यादा ना हो, बहुत तवील मुद्दत ना हो, थोड़ी गुफ्तगू जरूरत की करके फिर आप मुतकफ में चले जाएं। और ये जो एतकाफ है, जैसा कि मैंने अर्ज किया, इसका हुक्म सुन्नत है। अलबत्ता अगर कोई नजर मार ले तो नजर तो वह पूरी करेगा ही। आज के माहौल में अगर मयस्सर है और अगर आसान है, जैसे 4-5 लोगों की जो इजाजत है, अगर कोई कर सकता है, जैसे कि मैं अर्ज किया, करे, वरना
मुआफ है। ये जो एतकाफ है घर में ना करे कोई शख्स, एक तो ये सुन्नत है और ये सुन्नत अदा होनी चाहिए मस्जिद में। अब मस्जिद में अगर पाबंदी है तो ये सुन्नत घर में अदा नहीं हो सकती है, चूंकि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमा दिया वअंतुम आकिफूना फिल मसाजिद, मतलब ये हुआ कि मस्जिद ही में एतकाफ होगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला ये वबा जो आज मुसल्लत है पूरी दुनिया पे इसका खात्मा फरमा दे, और लॉकडाउन में जो हम लोग इस वक्त फंसे हुए हैं अल्लाह ताला इसे जल्द अज जल्द हमें और तमाम इंसानियत को निजात बख्शे, और अल्लाह तौफीक दे कि आखिरी अशरे में अगर पूरा अशरा नहीं तो एक दो दिन हम अल्लाह करे कि मस्जिद में एतकाफ कर ले जाएं। अल्लाह इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।